कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए प्रशासन द्वारा लगातार प्रयास जारी है, जिसके चलते विगत 21 जुलाई को अनुविभागीय अधिकारी राजस्व सुहागपुर के आदेश अनुसार खंड चिकित्सा अधिकारी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सुहागपुर द्वारा नगर की समस्त मेडिकल स्टोर को निर्देशित किया गया कि किसी भी व्यक्ति को सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार आदि से संबंधित दवाइयों का विक्रय उक्त ग्राहक की जानकारी लेने के बाद ही करें। फुटकर दुकानों पर इन बीमारियों की दवा लेने आने वाले मरीजों का नाम, पता, मोबाइल नंबर दुकानदार नोट करेंगे और विभाग को इसकी सूचना देंगे। इसी के आधार पर विभाग शासन को अपनी रिपोर्ट भेजेगा। मेडिकल स्टोर्स पर सर्दी, खांसी और बुखार के मरीजों का डेटा तैयार किया जाए, इससे विभाग मॉनिटरिंग कर सके। साथ ही यह सूचना प्रतिदिन शासन को भेजी जाए, जिससे सर्दी, खांसी और बुखार के कितने मरीज किस क्षेत्र से आए, इसके आधार पर विभाग अब उन तक पहुंचकर स्क्रीनिंग और स्वास्थ्य परीक्षण कर सके। वहीं आदेश की अनदेखी करने वाले संचालकों पर कार्रवाई की जाएगी। गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बीएमओ और एसडीएम का एक नोटिस आया है कि आप बिना एंट्री के सर्दी खांसी की दवाई ना दें, और अगर किसी को आप देते हैं तो उसका रिकॉर्ड, उम्र, मोबाइल नंबर, नाम पूरा एंट्री करना है, उसी के बाद देना है दवाई। निर्देश कब से जारी की गई? निर्देश लगभग 1 महीना हो गया मेरे को। तो ये किस तरह आप इसको फिल कर रहे हैं? इसको क्या है जी, फेयर भी है और ऑनलाइन भी एक ऐप बनाया है, उसमें अपडेट करना पड़ता है पर डे। एप्लीकेशन है ये है FDA MP, ये है एक उसका है, मतलब मेडिकल का ऐप है, उसमें अपडेट होता है पर डे। सर्दी खांसी के लिए आप किस तरह की जानकारी लेते हैं लोगों से? मतलब आपको सबसे पहले पूछते हैं भैया क्या प्रॉब्लम है आपके, उनके भी पहले तो अपन सजेशन देते हैं कि भैया आप डॉक्टर को दिखाइए। अगर वो नहीं मानते हैं तो फिर बिना एंट्री की दवाई नहीं देते उनको हम। विशेष संवाददाता आदाब खान की रिपोर्ट।